हाँ हेलो। अरे दादी का नंबर है यार, मम्मी ने मेरा फोन छीन लिया। ये सब कुछ भैया की वजह से हुआ है। खाना खा लो भाई सब लोग। एक मिनट रुक, मम्मी आ रही है। अरे तू इतना स्ट्रेस मत ले, स्कूल में तो हम दोनों मिलेंगे ही, फिर शाम को ट्यूशन भी मैं तेरे वाली लगा लूंगा। फिर 2-4 दिन में मम्मी सब कुछ भूल जाएगी, मेरा फोन वापस दे देंगी, फिर हम रात को फिर से कॉल पे बात किया करेंगे। शादी तो होगी और डेस्टिनेशन वेडिंग ही होगी पहाड़ों पे। देख यार, मैं तो एफर्ट्स में कहीं से कहीं तो कमी छोड़ूंगा नहीं, तू मत पीछे हटियो बस। मैं इस जमाने का हूँ ही नहीं यार, मैं बहुत ओल्ड स्कूल हूँ। एक से प्यार हो गया तो बस उसी का हूँ मैं। फिर वही बात है ना, जब प्यार किया तो डरना क्या, प्यार किया कोई चोरी न। ठीक है बहन, समझ गई। चल मैं करता हूँ फिर, है बहन हाँ। आज तो गया। शर्म नहीं आ रही तेरे अंदर।